ओम ये सिर्फ एक शब्द नहीं, ये ब्रह्मांड की पहली ध्वनि है। ओम के 3 अक्षर, अ से सृष्टि, ओ से जीवन, म से विश्राम, यही जन्म, जीवन और मृत्यु का चक्र है। ओम का जप मन को शांत करता है, नकारात्मकता दूर करता है और आत्मा को परमात्मा से जोड़ता है। इसीलिए हर मंत्र की शुरुआत होती है ओम से। ओम शांति शांति शांति।